अमेरिका क्या कहता था? तो बच्चों होमवर्क निकालो। आज हम कहते तू क्या है बे? सर कॉपी लाना भूल गया। मेरी चोरी हो गई। ये तो खाली है, होमवर्क कहाँ है? सर वो मेरे बगल वाले चाचा के साले के सास के पति के पापा खत्म हो गए, इसीलिए होमवर्क नहीं कर पाया। खाओ माँ कसम। चलो बुक निकालो। सर मैं सुसु करके आता हूँ। अबे तू घर से मूत के नहीं आ सकता है क्या? ये लो सॉल्व करो। ये लीजिए। हो गया? हाँ। 2 का टेबल आता है। 2 1 2 2 2 4 2 2 4। तो यहाँ 6 क्यों लिखा है? यहाँ क्या होगा? 6। 6 कैसे होगा बे? 2 2 4 होता है तो